पेन है अभी? थोड़ी सी साइड में है। इधर किधर? हाँ, और इधर? यहाँ पे नहीं। इस पॉइंट पे? हाँ, यहाँ पे? इधर कहीं? हम्म? नहीं। टर्न कर लो मेरी साइड। 7 मिनट तक तो लंबा सांस लेना, छोड़ना। रिलैक्स। उधर घूम जाओ। लंबा सांस लो। छोड़। ब्रीथ इन, ब्रीथ इन। अभी ऐसे रखो। ब्रीथ इन। उल्टा लेको तुम लोग। ठीक है, खिला छोड़ो। हाथों को इधर रखो, सामने फ्रंट में। लंबा सांस लो। छोड़ो। वेरी गुड। एक बार और लंबा सांस लो। छोड़ो। रिलैक्स। रिलैक्स। Breathe in, out. Very good. Relax. Breathe out. Down, down. अभी करेंगे सिर पे और T1 पे जंक्शन पे। रिलैक्स बिल्कुल। लंबा सांस लो। Very good. Bend your knee. Bend your knee. पेनफुल है? हाँ, सीधा लेटो। स्लाइटली नी बेंड करो। स्लाइटली बेंड करो। रिलैक्स। ब्रीथ इन, आउट। पॉज करो। सांस लो। Very good. लंबा सांस। एक पॉइंट पूरा है ना। लंबा सांस छोड़ो। रिलैक्स। ब्रीथ इन, सांस लो। सांस लो। ब्रीथ इन, आउट। हाथ को इधर रखो ऐसे। हाँ।
मेरे एल्बो पे पुश करना जब मैं बोलूंगा तब। अच्छा एल्बो पे पुश करो, पुश करो elbow पे। खड़े होके देख, चल के देखो, चलने में पेन आ रहा है, ठीक लग रहा है, पहले से बेटर लग रहा है। अभी नहीं है, घुटने में जैसे भी पेन हो रहा हाँ। है आई थी, तो अभी तो नहीं फीवर है। तो पहले से आपको लग रहा है काफी इम्प्रूव हो रहा है ना? जब आप आए थे उससे कंपेयर में अभी कितना पेन है? अगर पहले स्टार्ट किया था तब आई वुड से मिनिमल हो गया है तब से अब तक। तब से अब तक मिनिमम हो गया। हाँ। और मतलब पहले आप इवन तो सिटिंग, स्टैंडिंग और फॉरवर्ड बेंडिंग हर एक चीज में पेन था आपको, हाँ। पर अब ट्रीटमेंट के बाद अभी नहीं। अभी नहीं। ऑलराइट।